हेलो गाइस, दिस साइड आकाश। और आज हम अनबॉक्स करेंगे एंटी स्पोर्ट की तरफ से आने वाला उनका ब्रांड न्यू कीबोर्ड MK12000 मिनी, जो कि 60% कीबोर्ड है। बॉक्स को खोलते ही हमें अपना कीबोर्ड देखने को मिलता है और उसी के साथ हमें एक USB टू माइक्रो USB टाइप सी केबल देखने को मिल जाती है और एक वेलकम कार्ड और एक वारंटी कार्ड देखने को मिलता है। अगर बात करें इस कीबोर्ड की तो ये काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट है और अगर आप उनमें से हो जिसको नम पैड की ज्यादा नीड नहीं होती तो आप इस कीबोर्ड के लिए जा सकते हो। अगर बात करें इस कीबोर्ड के वेट के बारे में तो ये ज्यादा नहीं है, 390 ग्राम्स का ही ये कीबोर्ड है टोटल। और इसमें आपको सिर्फ एक ब्लैक कलर ही देखने को मिल जाता है जो काफी ज्यादा अच्छा लगेगा आपके सेटअप पे, क्योंकि मोस्टली सेटअप मैंने जो देखे हैं वो सिर्फ ब्लैक कलर में ही ज्यादा दिखते हैं। और आपको इसमें कोई हाइट इंक्रीज करने के लिए सपोर्ट देखने को नहीं मिलता, बट अगर देखा जाए तो इसकी हाइट एक नॉर्मल यूजर के लिए काफी है, क्योंकि मैं भी इसे एक हफ्ते से यूज कर रहा हूं और मुझे इस कीबोर्ड में अभी तक कोई दिक्कत देखने को नहीं मिली है। अब अगर बात करते हैं इस कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी के बारे में तो ये पूरा प्लास्टिक बिल्ड है, की कैप से लेके बॉडी तक। और अगर बात करें इसके की स्विचेस की तो आपको इसमें ब्लू स्विचेस देखने को मिल जाते हैं जो कि काफी ज्यादा क्लिकी और टैक्टाइल है। और यहाँ तक कि आपको इस कीबोर्ड के अंदर 50 मिलियन क्लिक्स का लाइफ स्पैन देखने को मिल जाता है। और साथ ही में हमें इस कीबोर्ड में फुल घोस्टिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है, जिससे आपका हर एक की प्रेस रजिस्टर होता है, जो कि काफी अच्छी बात है एक गेमर के लिए, जिससे अगर वो एक टाइम पे मल्टीपल की प्रेस करता है तो उसको कोई दिक्कत ना आए। और ये एक छोटी सी वीडियो इस कीबोर्ड की साउंड सुनाने के लिए। इस कीबोर्ड में आपको 1.5 मीटर की USB टू माइक्रो USB टाइप सी केबल देखने को मिल जाती है, जो कि एक ब्रेडेड केबल है और साथ ही में एक डिटैचेबल केबल भी है। मतलब कि आप अगर इसे चेंज करना चाहो, इन केस आपके कीबोर्ड की वायर खराब हो जाए तो आप इसे नई लाकर वायर को चेंज कर सकते हो, रेदर देन कि आप अपना पूरा कीबोर्ड ही चेंज करो, जो कि इसका एक प्लस पॉइंट है। अगर बात करें इस कीबोर्ड की लाइटनिंग के बारे में तो आपको इस कीबोर्ड में 17 LED मोड्स देखने को मिलते हैं, जिसे आप बटन्स की हेल्प से चेंज कर सकते हो। और साथ ही में आपको इस कीबोर्ड में लाइटनिंग की ब्राइटनेस और स्पीड को एडजस्ट करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि इसका एक और प्लस पॉइंट है। और आप इस कीबोर्ड में इसकी ब्राइटनेस को और इसकी स्पीड को 4 लेवल्स तक तेज या कम भी कर सकते हो। अगर बात करें इस कीबोर्ड के प्राइस रेंज के बारे में तो ये कीबोर्ड आपको 2000 से लेके 3000 तक के बीच में देखने को मिल जाएगा। और अगर हम बात करें मेरे एक्सपीरियंस के बारे में कि मुझे ये कीबोर्ड कैसा लगा, तो ये काफी ज्यादा अच्छा है और अफोर्डेबल भी है। और साथ ही में काफी सारे प्रोज के साथ आता है, जैसे कि इसकी जो घोस्टिंग है फुल घोस्टिंग के साथ मिलता है, ब्राइटनेस और स्पीड को हम चेंज कर सकते हैं, और साथ ही साथ आपको इसमें एक ब्रेडेड केबल देखने को मिल जाती है। और अगर आप उनमें से हो जिसको नम पैड की इतनी जरूरत नहीं होती और गेमिंग के लिए आपको कॉम्पैक्ट सी जगह पे आपको यूज करना है, तो आप इसे डेफिनेटली यूज कर सकते हो। और साथ ही में ये आपके माउस की मूवमेंट के लिए भी काफी ज्यादा स्पेस देगा फिर आपकी टेबल पे। अब अगर बात करें इस कीबोर्ड के कॉन्स के बारे में तो वैसे तो मुझे कोई कॉन देखने को नहीं मिला, सब चीजें हैं इस कीबोर्ड में जो कि एक होनी चाहिए बजट कीबोर्ड में। बट अगर हम बात करें कि थोड़ा बहुत मेरे को जो चीज लगी, अगर इसके साथ एक सॉफ्टवेयर आता जिससे हम इसकी लाइट्स को कस्टमाइज कर सकते तो काफी ज्यादा अच्छा लगता। मतलब हम अपने तरीके से इसकी लाइट्स को चेंज कर सकते थे। बाकी इसके मोड्स जो भी हैं 17, वो काफी ज्यादा अच्छे हैं, आप उन्हें डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए गाइस, वीडियो को एंड करते हैं। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो मेक श्योर करना कि आप इसको वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाएं। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।